हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में डायलपैड साउंड ऑन कैसे कर सकते हैं। तो इसी वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो की पूरी जानकारी के लिए वीडियो लास्ट ज़रूर देखना है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत सिंपल स्टेप है जो आपको देखनी है, फॉलो करनी है। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप अपने फ़ोन में डायलपैड साउंड ऑन करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग को ऑन करेंगे। सेटिंग ऑन करने के बाद में यहाँ से आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है साउंड का। आपको साउंड पे क्लिक करना है। साउंड पे क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है डायलपैड टोन्स का। आपको डायलपैड टोन्स पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपके फ़ोन में डायलपैड साउंड ऑन हो चुका है। तो बहुत ही सिंपल है, इसी के अकॉर्डिंग आप अपने फ़ोन में डायलपैड साउंड ऑन कर सकते हैं। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।